रोजाना ताज़ा खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। अलर्ट। प्रदेश के 7 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी। दून में बारिश की बौछार पड़ेगी। मौसम विभाग ने प्रदेश के 7 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी। मौसम विज्ञान केंद्र ने अगले 24 घंटों में उत्तरकाशी, चमोली, रुद्रप्रयाग, टिहरी, नैनीताल, बागेश्वर और पिथौरागढ़ में भारी वर्षा की चेतावनी जारी की है। वहीं देहरादून में शनिवार को हल्की से मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। शुक्रवार को भी दून में रुक रुक कर अधिकांश स्थानों में बारिश होती रही। बारिश होने के बाद शहर के कई जगहों में जाम लग गया। मुख्य मार्गों व चौराहों पर पुलिस को जाम खुलवाने में काफी मशक्कत करनी पड़ी। समय के साथ ही मानसून अब राज्य में जोर पकड़ने लगा है। लगभग सभी जगहों में औसत से ज्यादा हो चुकी है, लेकिन मैदानी इलाकों में उमस ने भी लोगों को परेशान किया हुआ है। मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह ने बताया, शुक्रवार को उत्तरकाशी, चमोली, रुद्रप्रयाग, टिहरी, नैनीताल, बागेश्वर और पिथौरागढ़ में भारी बारिश की संभावना है। इस संबंध में इन जिलों के प्रशासन को अलर्ट भेज दिया गया है। इस दौरान सलाह दी जाती है पर्वतीय रूटों पर यात्रा करने से बचा जाए। वहीं दून में गरज के साथ बारिश के कुछ दौर हो सकते हैं। अधिकतम तापमान 32 डिग्री रहने का अनुमान है, जबकि न्यूनतम तापमान 24 रहने का अनुमान है। वहीं चारों धामों में हल्की बारिश होने की संभावना है। पहाड़ी मार्गों पर बारिश होने की वजह से वाहनों की आवाजाही पर भी असर देखने को मिल रहा है। बारिश और पहाड़ से लगातार पत्थर गिरने की वजह से राष्ट्रीय व राज्य राजमार्गों पर वाहनों की लंबी लंबी कतार लगी हुई है। प्रशासन और बीआरओ के अधिकारी मौके पर पहुंचकर जाम को खुलवाने के लिए प्रयास कर रहे हैं, लेकिन रुक रुक हो रही बारिश की वजह से बंद सड़कों खोलने में काफी परेशानी आ रही है।